या आमर गोटे मिनी साइंटिस्ट तोर कौन आज प्रोजेक्ट कौन अच्छी लाइट बागे प्रोजेक्ट अच्छी तो भल भल प्रोजेक्ट गुड़ा कौन कलु भाउज घर देले भार प्रथम भार देसी पूरा देसी रे धनिया पत्र मोरा हला धनिया पत्र एटा छुंकटा दिया हला मोरा हला धनिया पत्र माल रेडी माल रेडी पूरा जोगाजोग करिवे ए जगह जो माने घर बर्त घर बाहर 21 आइस समस्त एठी आसी पहुंचे एठी आइस पानी रखा आइची जो माने 17 आइस पानी ना होले चिल जिनस नहीं कि जमी माने मुहटा को बुले कि जाऊज जिनस नेला बेलू कि मीठा कथा पैसा देला बेलू माने कहबू चली जाऊँ प्राण तांकर कालिया कालिया के आगे बर्थडे मैरिज एनिवर्सरी ये सब दिन ओके ये गोटे केक आउ देखिया चाहूँ हाँ ठीक आम भाई मानू देखे दवा ना देखो ये गोटे केक डिजाइन गुड़ा लव कपल को अच्छा आउ ये वैलेंटाइन आसु काटिबे ये हो छुआ पिला भाई गजा रेडी झोला लुण ठीक है कि नहीं एटा क्वांटिटी लुण क्वांटिटी चेक करछ रुसिया रे तो ठीक है रुसिया ठीक है ओ कौन कोड़ा बढ़िया है चोखा पूरा आउ को वीडियो भी चलला ओ ओ कोन हबो पनीर ते हबो पनीरी हां पनीर फूल नहीं आसु ना पनीर कहीं करी ना मैं पनीर ते गोटे करबा जीवा टाउन मोटरा बाला बजा भात दे हबो भातटा हबो बाबा रथिले ना डाली के हबो आ टाउन जीवा कोन ऑटो नै कि जीवा ना पनीर आनी हबो ना बाइक नै कि जीवा सतुरी मेरे के आउट हाफ के बोलो आउ रसगोल्ला ए मौजा चला Ladies and gentlemen, are you ready? चाला ना चा फुटुची गाड़ी दियो जाऊ हो ना गाड़ी दियो चाटा सकाल सकाल राउरा होचंदी सोइया को दउना पार्टी तो राउरा है ना तुम ना डाक कहीं तुम जी चिल्लौच से कुकुटा जमी है मुझे पगला हो गला ना कौन सकाल मुझे किए पशेला बोधे घर भर सी जहाँ कौन आज हो चल देखिया कौन सब हो देखिया सकाल सकाल आम कौन चा बस चा फुटिला चा गला हम ये कौन लंका पकईच ना आलू फालू भजा है खंडी खंडी आनी आसी बहुत दिन पर छाणीदब मत मुझे धरमी ना दादर एठी हमर कौन ये पाला फाला मरा हो गला कौन गैस चूल्हा फंक्शन की फंक्शन आज हमर आज मीठा मीठी सब छंका जीवो सब फंक्शन तैयारी होची मीठा छंका हो मीठा छंका सब हमर गैस चूल्हा सब आछाइलेनी अच्छा पाला पाला आछाइलेनी मिस्त्री बाबू आछंदी हेल्पर आगु दूर आसी सब सहयोग करते अच्छा तन आज गोटे मिनी भोजी हबो हां हैं हां माने बहुत दिन हला भोजी हे नतला आज नागिला बड़ चूल्हा भोजी हबो हां आज गोटे कोई घांटा डाली फाइनल मोर आज फाइनल ना कौन हबो पनीर ते हबो पनीरी हां पनीर फूल नहीं आसु ना पनीर कहीं करी ना मैं पनीर ते गोटे करबा जीवा टाउन मोटरा बाला बजा भात दे हबो भातटा हबो बाबा रथिले ना डाली के हबो आ टाउन जीवा कोन ऑटो नहीं कि जीवा ना पनीर आनी हबो ना बाइक नै कि जीवा अच्छा पुणी तो मु छाड़ दे पळै थिमि जे
ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ଯାଇ ବାଟରେ ଅଣ୍ଡାଳୁ ତୁ କୋଉଠି ଅଣ୍ଡାଳିବ ଏଇଠି ଅଣ୍ଡାଳିବ ଆଉ କେମିତି ଫେରିବ ଖୋଲେ କୁଆଡେ ବଡିର ସିଲେଇ ମାରୁଛି ବୋଲି ମୁଁ ଛାଡ଼ି ଦେଇକି ପଳେଇଛି ମୁଁ ବାଟରେ ପଛକୁ ଅନେଇଲା ବେଳକୁ ଲୋକଟା ନାହିଁ ରାତି 2ଟା 2:30 ବେଳେ ମୁଁ କହିଲି ମଲା ମଣିଷ ଲୋକଟା କୁଆଡେ ପଳେଇଲା ମୁଁ ଲୋକକୁ ବସେଇକି ଆଣିଥିଲି ନା ଭୂତକୁ ବସେଇକି ଆଣିଥିଲି ମୁଁ ଦେଖିନି ସେ ବସିଲେ ଆମ ଘର କତିରେ ଠିଆ ହେଇଥିବ ମୁଁ ଆମ ଘର କତିରେ ପହଞ୍ଚିଲା ବେଳକୁ ବୋଉ ତାର ଠିଆ ହେଇଛି କହିଲା କଣ ପୁଅ ପଳେଇଲା ପୁଣି ରହିଥା ଦେଖି ରହିଥା ସେ ଏଇଠି ଫେରିବ ଏ ସତୁରି ନିଶିର ଘର କତିରେ ଫେରିକି ଆସି ବଡରା ପତ୍ର ରଖ ଫୋନ ରାତି 2:30 3ଟା ବେଳେ ଆଉ ମୁଁ କହିନି ବସେଇଛି ଲୋକଟାକୁ ବସେଇଛି ନା ଭୂତଟାକୁ ବସେଇଥିଲି ଗାଡ଼ିରେ କେହି ବସିନାହାନ୍ତି ଶିରା ବସିଲା ନା କଣ ତୋର କଣ ମିଠା ଖାଇଲୁଣି ନା ଭାତ ମାଛ ଖାଇଛୁ ସୋମବାର ପାଳୁନୁ କି ଭାଇ ହଉ ଇସ୍ ଓକେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଗାଧେଇ ପାଧେଇ ଖାଇ ପିଇକି ରେଡ଼ି ଆମ କାମରେ ଆମେ ଏବେ ବାହାରି ଯିବା ଆଉ ରହିହେବନି କାରଣ ଘରେ ବହୁତ ଟାଇମ୍ ଦିଆ ହେଇଗଲା ଆଜି ତାଙ୍କର ଘରେ କରନ୍ତୁ ଖରାବେଳେ ଆସିଲେ ଦେଖିବା ଆଉ ଓକେ ବାକି ବାପା ତ ଆଜି ଗାଈ ଗଲା ଭଳିଆ ଜଣାପଡ଼ୁନି ଆଜି ବନ୍ଦ କରିକି ଆସିବାକୁ ପଡ଼ିବ ନହେଲେ ଭାଇଙ୍କି କହିବାକୁ ଜଲ୍ଦି ଯିବାକୁ ପଡ଼ିବ ଆଉ ତ ଚାଲ ଲେଟ୍ ନ କରି ଟାଇମ୍ ହେଇଗଲା 9ଟା ପରେ ଘରୁ ନା ଦୋକାନ ବାହାରିବା ଓକେ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୋକାନରେ ପହଞ୍ଚିଗଲା ପରେ ବାହାର ଝାଡ଼ୁ ଫାଡ଼ୁ ମରା ହେଇଗଲା ସିଭିଅର ଗରମ ହେଉଛି ବାକି ଦେଖିଲେ ଘରେ ସବୁ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲିଛି ତ ଯାହା କରିବା କଥା ସକାଳୁ କରିଦେଇକି ଆସିନି ଆଉ ଟାଇମ୍ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖେଇ ଦେଉଛି ଦେଖନ୍ତୁ 9:40 ଓକେ ତ ଚାଲ ଯିବା ବର୍ତ୍ତମାନ ଜିନିଷପତ୍ର ବାହାର କରିବା ଝଡ଼ାଝଡ଼ି କରିବା ଧୂପ ଦେବା ତାପରେ ଆଉ ସବୁ ପାର୍ଟିଙ୍କ ବାରି ଅଛି ତାଙ୍କୁ ବି ସମ୍ଭାଳିବାକୁ ପଡ଼ିବ କିନ୍ତୁ ପାଖରେ ଟଙ୍କାଟେ ନାହିଁ ସବୁ ଖର୍ଚ୍ଚ ହେଇଯାଇଛି ଜିନିଷ ନେଇକି ତମେ ଏମିତି ମାନେ ମୁହଁଟାକୁ ବୁଲେଇକି ଯାଉଛ ଜିନିଷ ନେଲା ବେଳକୁ କି ମିଠା କଥା ଆଉ ପଇସା ଦେଲା ବେଳକୁ ମାନେ କହିବୁ ଚାଲି ଯାଉଛି ପ୍ରାଣ ତାଙ୍କର ହଉ ଚାଲ ଯିବା ସଫା କରିବା ତାପରେ ଦେଖିବା ତ ଭାଇ ମାନେ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ବାହାରି ଆସିଛି ଦୋକାନରୁ ଆଉ ଯାଉଛି ଗୋଟେ ସ୍ପେଶାଲ ଜାଗାକୁ ହେଲା ଆଉ କେଉଁ ଜାଗାକୁ ଯାଉଛି ତା ମୁଁ କହିବିନି ଡାଇରେକ୍ଟ ଯାଇକି ଦେଖେଇବି କାରଣ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦୋକାନରେ ବାପା ଆସିଗଲେ ଆଉ ଡ୍ରେସ୍ ବି ମୋର ଚେଞ୍ଜ ହେଇଗଲା ଡ୍ରେସ୍ ଚେଞ୍ଜ କରିକି ବର୍ତ୍ତମାନ ବାହାରିଛି ଗୋଟେ ଜାଗାକୁ ସାମ୍ନାରୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଗାଈ ଗୋରୁ ଛେଳି ମେଣ୍ଢା ଆଉ ତା ଭିତରେ ବି ବ୍ଲଗ୍ ହେଉଛି ଆଉ ବର୍ତ୍ତମାନ ମୁଁ ଯାଉଛି କେଉଁ ଜାଗାକୁ ତା ଏଠି ପହଞ୍ଚିକି ଦେଖେଇବି ଆଉ କ'ଣ ପାଇଁ ଆସିଛି ତାହା ବି କହିବି ଓକେ ତ ଚାଲନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା ଆଉ ଲେଟ୍ କରିବାନି ପାଗ ଟିକିଏ ଖୋଲିଛି ବର୍ଷା ହେଉଛି ବର୍ଷାର ବି ମଜା ନେଇକା ଯିବାକୁ ପଡ଼ୁଛି ଆଉ ଖରା ନାହିଁ କିଛି ନାହିଁ ଚାଲ ଯିବା ମଜା ନେବା ଆଉ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ବି ଦେଖେଇଦେବି କେଉଁଠିକି ଯାଉଛି ଆଉ କ'ଣ ପାଇଁ ଯାଉଛି ହେଲା ତ ଚାଲନ୍ତୁ ଡାଇରେକ୍ଟ ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚିବା ଆଉ ଆପଣ ବି ଦେଖିବେ କ'ଣ ପାଇଁ ଯାଉଛି
ओके फ्रेंड्स तो फाइनाली बर्तमान मु आसी पहुँची जाइए आपणकर से प्रिय आ समस्तंकर प्रिय जगार जोटी मु कहूली बाबाजी साहू स्वीट्स एटा हूँ जाजपुर टाउन ले एटी मु आसी मिठा नवाकू ए चलतु जावा भितर को आउ किछि मिठा किणी नवा। ओके बर्तमान देखंतु मिठा रे बहुत प्रकार मिठा अच्छी को मिठा कौन चॉइस करिबा आउ तापरे पैक करिकी नवा। ओके चलो तो सबू मिठा मोर पसंद आछि को मिठाटा नेमी मु भी जानी पारनी बाप देखिए रसगोल्ला गुलाब जामुन नहीं जावा आउ कौन करिया बाकी तो कौन आज चढ़ा रेट पूरा स्पेशल मिठा भयंकर स्पेशल मिठा। चलो मिठा जहाँ हेले भी नवा पड़ो। ओके तो चलतु भाई मैंने मिठा को चॉइस करवा मिठा चॉइस करके मिठा पड़ेगा। गुलाब जामुन हाफ किलो दही बरा 8टा तो फ्रेंड्स फाइनाली बर्तमान आसी पहुँच जाइए मु घरे। चलो जीवा देखिया फ्रेश फ्रेश हो भोक लगे टाइम हो गला गोटे आउ देखिया केते बाटा गला आमर छुणा छुणी प्रोग्राम जो होता केते बाटा गला ता भी देखे दूची। चलो गजा रेडी ଏବେ କଣ ପଇଲା ଲବଙ୍ଗୀ खुलीगला सागे सागे गोटे गोटे खोली जाऊँ ना ये बाड़िया पड़ो ठाकुर रहा मिठाटा आे साधाटा मिठा मिठाटा जो किणी आनी ओ हे जिबे टाइगर टाइगर भाउज मिठा खाइब ओ हे जिबे भाउज भाउज नियो जाबे मस्त ओके तो बर्तमान आसिक घरे पहुँचगनी आ घरे आज भोजन टा हेनी फोन साउंड बढ़े तुम फोन भाउज कौन होती भाउज कहीं होज ए भाउज भाउज मिठा खाइब चलो तो आज आउ घरे खिया हेनी एबे पलैबा दुकान एटा फुटा तरकारी कर कौन घरे खाइब तो चलो जीवा दुकान बर्तमान जहाँ आनिया कथा सब नहीं कि पलि आसिली
आउ किसी टेंशन नहीं ए सीधा दुकान बाहर दुकान गोटे सरप्राइज अच्छी ओके चलो तो फ्रेंड्स फाइनाली बर्तमान घर आसिक ठीक जगार पहुँची जाइए जमी कहनी सरप्राइज अच्छी सरप्राइज मो मैत्र हेटी अच्छी आमर गोटे साइंटिस्ट ये बस है साइंटिस्टा देखे दूसरी खाली नुची नुचिका रोचे हाँ जाऊँ बा सरप्राइज जो देच सरप्राइजटा देखी ना आगे साइंटिस्टा को देखे दी ए मुँह देखा देखा ये आमर गोटे मिनी साइंटिस्ट तोर कौन आज प्रोजेक्ट कौन अच्छी लाइट बागे प्रोजेक्ट अच्छी तो भल भल प्रोजेक्ट गुड़ा कौन कलु आम पुणी आम भाई मानक देखा ना मैत्र मोर आसीगला मैत्र सरप्राइजटा कौ खुशी रे आज वर्षा होता से खुशी रे अच्छा खुशी रे पुओ ये बसिक तार आगे तार धरिकी बसीगला भोक ना ना इस तो बर्तमान भीतर देखिए आमर बड़ रोसिया बाबुली बसची हाँ भीतर भीतर कौन झोल होची अभी मजा आएगा ना भिड़ो देसी पूरा देसी रे धनिया पत्र मोरा हला धनिया पत्र एटा छुंकटा दिया हला मोरा हला धनिया पत्र माल रेडी माल रेडी पूरा जोगाजोग करिवे ए जगह जो मानकर बर्तघर बाहर 21 समस्त एठी आसी पहुंचे एठी आइस पानी रखा है जो माने सतर आइस पानी ना चिल पानी पिया चाहछंती अच्छा एठी रखा है ता भीतर कोन पड़ी गलानी ठांडा पानी पियो पानी पी होनी पानी जो पिया ना बोतल पूरी बोतल पूरी दिलो दांत ना मे खाली थिला अच्छा ये हमर जो डीप फ्रिजटा अछि डीप फ्रिज भीतर अछि कोन मैत्रे डीप फ्रिज भीतर अछि केक यार भी कालिया कालिया केक बर्थडे मैरिज एनिवर्सरी ये सब दिन ओके ये और केक आउ देखियो चाहउछंती हां ठीक हम भाई मानू देखे दवा ना देखो तो ये बड़े केक डिजाइन उडा बोबा ले लव कपल को भाई अच्छा आउ जी ये वैलेंटाइन आसु काटिबे ये हो छुआ पिला भाई डिजाइन उडा भलो मालिक को कड़ले मालिक घर पर हम देई जंती आ आगे मो जोगाजोग करो जते खाया था खाई जाओ एटा बंद कर झोला लुणा ठीक हिची कि नहीं एटा क्वांटिटी लुण क्वांटिटी चेक करछ ओ पूरा बढ़िया है चोखा पूरा आउ ओ पानी पानी बरफ टेला पके दे पेट बरफ टेला पेट रे नहीं घसी दे कास हैला पड़ियो भाई बाबुले रेडी तो एटा लगा नहीं मार पूरी तनो तो मान ओके तो अदा कोन धोई की दउछ ना पुओ खाइबो बा ओहो राग होई टेस्ट अछि तो ओके हमर बड़ा चल जी जुड़ा ओके तो ओके चलो अच्छा स्टार्ट करो बर्तमान आमे भी बसीगलु खाइबा आउ कदली पत्र खिया हम आज कदली पत्र निरा लगे देसी कुकुड़ाटा है तार जो टेस्ट है ओह मजा आसवा पानी बोतल भी आसीगला दे मैं भात लगा खाइबा भोक लगे टाइम हो गलानी 2:30 पाखापाखि चलो खाइबार देखिया टेस्ट केमी समस्त तो कहले टेस्ट लगुच आम भी टेस्ट करके देखी नवा भले चलो खाईदबा हो पेट पूरा फुल ओके तो फ्रेंड्स फाइनाली बर्तमान खाई पी कि सांग मैंने सरप्राइज भोजीटा जो देले मजा आसीगला तो ये जी दुकान को पड़ी अच्छी बापा को पठा घर को पठेदबा कारण वर्षा कमी आमे
दुकान में रेस्ट करिया। ओके चलो। ओके तो फ्रेंड्स वर्तमान वर्षा जो रेट रे होउतला संध्या आलू वर्तमान वर्षा छाड़ी जाइए। लो बाप ये दी जन आज आसुँच जो संध्या आलू आपको आउ देखे नहीं तो से वर्तमान आमर वर्षा छाड़ी जाइए। तो वर्तमान आम बाहरी मु दुकान संध्या आलू बस ना ना घर को मनीष पागला हो गला आज ता पैसा पैसा कि पैसा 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 व्हाट ए पैसा व्हाट इज दिस मनी नॉट एन नेबर मनी तो सबु किछि अछि। ओके तो चलो वर्तमान बाहरीबा जिनस पत्र पुरे दबा उंटा पिटी कोण हो गलानी ता आपा काम करी करी का आ काम करबा ना तमे जते नदी मो बाबा जो पड़ अंटा ओके काली 27,000 चलो जीवा घर को आज मुल ढेई 100 काली 27 की दुखमा भाग्य लेगा दुखमा भाग्य लेगा। चलो बाप भाउज घर आसला बाहर निमिकी एठी बुंदिया बुंदिया डिजाइन टा बढ़िया है। एठी हमर लबंगी गजा जल्दी खोल दे सब तले थोई दे सब उठे दबो तापरा में भाउज घर देले भार प्रथम भार गाले ये दिन न मिलेंगे कल थोड़ी